सर्दी का मौसम है, जब भी आपको जुकाम हो जाए, जैसे अभी मुझे जुकाम हो गया, रजवा में नहा लूँ कभी गर्म पानी में, तो इसका एलोपैथी इसको रोक देती है, इसके सिम्टम को। आयुर्वेद अंदर से उखाड़ती है और जल नीति प्राकृतिक चिकित्सा इसे बाहर निकालने में सहायता करती है। तो ये जल नीति आपने करनी है। दूसरी नासिका से इसमें मैंने नहर का तो पानी लिया है, इसको गुनगुना करके और इसमें सेंधा नमक डाल लिया। तो इसके बाद जैसे अच्छे से सफाई हो जाए, सारा मल निकल जाए, उसके बाद आपने सरसों का शुद्ध तेल उसकी 2-2 4-4 बूंद दोनों नासिका छिद्र में डालनी है, ताकि वो कफ जो बढ़ता ना वो अंदर ना जम पाए। तो आप भी जल नीति का सहारे से नज़ला, खांसी, जुकाम इससे राहत ले सकते हैं। धन्यवाद।